हेलो, आप सभी को मेरा नमस्कार। मैं हूं डॉक्टर अनीता कुमावत। अगर आपको भी धूल मिट्टी से एलर्जी रहती है तो आज का ये वीडियो आपके लिए यूजफुल हो सकता है। दिवाली का समय आ चुका है तो साफ सफाई का बहुत ज्यादा वर्कलोड रहता है और उसकी वजह से क्या होता है कि हमें बार बार छींकें आती रहती है, हमारा नाक बहती रहती है, आंखों में जलन रहती है, हमें सांस लेने में दिक्कत आती है, साथ ही साथ ऐसे लगता है चेस्ट में कंजेशन सा लगता है, कफ भी कई बार ऐसा लगता है कि बहुत ज्यादा बन रहा है। अगर ऐसी शिकायत रहती है आपको साफ सफाई के दौरान तो ये आपके डस्ट एलर्जी के सिम्टम्स हो सकते हैं। तो इसमें अगर आप होम्योपैथिक की हिस्टामिन 30 का यूज करते हैं, जो कि डस्ट एलर्जी के लिए बहुत ही यूजफुल होम्योपैथिक मेडिसिन है, इसकी 2-2 बूंद सुबह दोपहर शाम लेते हैं। साथ ही अगर आप पोथोस मदर टिंचर लेते हैं, उसकी 10 ड्रॉप्स 3 टाइम्स ए डे एम्प्टी स्टमक। इसके अलावा अगर आपको कफ की बहुत ज्यादा शिकायत हो जाती है डस्ट एलर्जी की वजह से तो आप उसमें जस्टिशिया मदर टिंचर की भी 10 ड्रॉप्स, दोनों मदर टिंचर्स की 10 ड्रॉप्स मिलाकर आप दिन में